इस साउंड को केवल बच्चे ही सुन सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को 3 साउंड सुनाने वाला हूँ और लास्ट वाला साउंड केवल बच्चों को सुनाई देगा। लेकिन चैलेंज शुरू करने से पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना कोई सा भी साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। तो सबसे पहला आता है ये साउंड। इस साउंड को कोई भी इंसान सुन सकता है। अब आता है ये साउंड। इस साउंड को केवल वही लोग सुन सकते हैं जिनके कान काफी अच्छे से काम करते हो। और अब आता है ये साउंड। इस साउंड को केवल और केवल बच्चे ही सुन सकते हैं।